नमस्कार मित्रों, हम डॉक्टर डी कुमार आज एक मिश्रित औषधि का निर्माण P8 का करेंगे। इसको बनाने के लिए हमें P2 का हम D3 लेते हैं और F1 का D3 लेंगे और C5 का D3 लेंगे। अब हम 30 ml में P8 का फर्स्ट डाइल्यूशन बनाएंगे, जो कि इस बदलते हुए मौसम में सर्दी, खांसी, इन्फ्लुएंजा के लिए बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। और इसको हम आपको दिखाते हैं बना के। इसके लिए सबसे पहले हम ये देख रहे हैं आप P2 का D3 डाइल्यूशन है। इसको हम लगभग 1 ml यानी 30 ड्रॉप लेते हैं। सोलह, 17, 18, 22, 23। अब जो है हम C5 का D3 से 1 ml लगभग 30 ड्रॉप लेते हैं। 1, 16, 17, 18। अब हम लास्ट मेडिसिन F1 का D3 का भी 1 ml लगभग 30 ड्रॉप लेते हैं। हम 30 ड्रॉप इक्वल 1 ml के बराबर होता है लगभग। तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। अब ये हमारा जो है इसमें C5 का D3, P2 का D3 और F1 का D3, इससे हम P8 बनाएंगे, जो कि इस बदलते हुए मौसम में काफ़ी बेहतरीन औषधि है सर्दी, खांसी, इन्फ्लुएंजा और बुखार के लिए। अब इसमें हम बेस व्हीकल मिलाएंगे, डिस्टिल वाटर या RS। तो हम इसमें RS को मिलाते हैं। और अब इसको हम स्टोक लगा देते हैं। छब्बीस, 27, 28, 32, 33, 34, 35, 40, 40, तो जैसा कि आपने देखा, इसमें लगभग हमने 48 स्टोक लगाया। अब ये हमारा P8 P8 का फर्स्ट डाइल्यूशन ये तैयार हो गया। इसमें F1 है और साथ में C5 है
और P2 है, जो कि सर्दी, खांसी, बुखार, इन्फ्लुएंजा के लिए, इस बदलते हुए मौसम के लिए बहुत ही बेहतरीन औषधि है। और इस बदलते हुए मौसम में इस औषधि का प्रयोग करके अपने रोगियों पर लाभ लीजिए तथा इस बदलते हुए मौसम के लिए एक बेहतरीन औषधि है। और दोस्तों, आज आपने देखा हमने P8 3 तरह के डाइल्यूशन लिए थे। इसमें F1 और C5 साथ में P2। तो 30 ml में हमने 1:9 के रेशियो में 1-1 ml तीनों दवाओं का D3 से लिया और इसको फर्स्ट डाइल्यूशन में P8 बनाया। और इसी तरह के ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।